मॉक ड्रिल की खबर सुनकर सबके कान खड़े हो गए। सब यही सोचने लगे कि क्या नरेंद्र मोदी ऑपरेशन सिंदूर पार्ट 2 लेकर आ गए हैं क्या? क्योंकि पिछली बार जब मॉक ड्रिल हुआ था तो नरेंद्र मोदी ने उससे पहले ही ऑपरेशन सिंदूर कर डाला था। कल शाम को देश के कुछ राज्यों में वैसे ही मॉक ड्रिल होगा जैसा मॉक ड्रिल ऑपरेशन सिंदूर के वक्त हुआ। जिन राज्यों में मॉक ड्रिल होना है वो राज्य पाकिस्तान के बॉर्डर पर हैं। इनमें जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात है। इसके अलावा हरियाणा, चंडीगढ़ में भी मॉक ड्रिल होगा। पिछली बार पाकिस्तान की मिसाइल हरियाणा के सिरसा में भारतीय सेना ने मार गिराई। अब ऐसे